तो पोकाम जी बाे जाए किस तरह जल्द कूम्ब रेखी जल जे ज्ञान रेखी पोकाम ठंडार जून लगभग सेप कर मरे जाए यही तो जाना जाना पांच पकड़ पाप हो जाए तो हाँ जहाँ तक है देखे हिंदी भाषी हिंदी भाषी लोग क्या करते हैं राजस्थान आदि में नहीं कोई लाखड़ी दो अंदर में कोई चीटी है वीपराज है ओ लाखड़ी जला देना जो तो खुद बन जाए तो ना फिर तो हमारा अनु जन के माने लेकिन कह रहा खूब माने तो जड़ा बड़ा तेजा कुछ ना जाए चीटियों में ईश्वर है ऐसा मानकर मैं कृष्ण का चिंतन मैं भगवान का चिंतन करे अतः मेरी चाल तो ऐसी है रागी हमारा साथ ये भी चल बे हमें तो एक चार बेशी चलते पार बना कारण हमें वो काम देख ले हमारे जन ना है एक दिन ने पंच सुना पंच जग्गम करिश्चे तो पास पकार जग्गो करता है प्रतिदिन की जब करना सर्पणम से ऋषि जग अर्थात पितृजग पितृ को उद्देश्य से कुछ देना ऋषि का भावना से अर्थात ऋषि किसके बने दृष्टा दृष्टा जा कि के बने भी है वो घंटा दी बने से उसी को पढ़ना उसी को मानना तो जब गम से और जब करना क्या जबग जब जब ग हो भावना जबग जबग तो अनेक प्रकार है तो वही लेकिन मध्य में वो पाप कटे जाए अनेक तो पंशो बलि अगली जिन्य अन्य जिन्य के पशु के देवा खावा समस्त गुणी मैत्री में, में है जरा भरत से ऐसा वित्तपूर्ण बह सुन कर राजा ने सोचा ना ना ये पागल नहीं नहीं तो फागन ना नहीं तो कोई परमंश है ये कोई परमंश है तात संत में महान संत है यह ज्ञानी महात्मा है लगता है कि यह कोई अमुदूत शब्द है बोले तो कोई अमुदूत संत अमुदूत क्या आशा पाशा विनिमित आदिमत्यंत वर्जित तो जान भीतरे आशा आसक्ति सब कुछ निर्मूल हो गए एवं तंत्र मंत्र विनिमुक्ता तो कार्य लक्षण अभिदूत क्या लक्षण है ना तो वही बड़े अभिदूत अवदूित उसके बोलते जो एक बारी विषय वासना कामना सब कुछ एकाकार हो गया कोई है और वेदांत के कठिन तो बता रहा है वेदांत कथा बोलते इनको ब्रह्मनिष्ठा अलौकिक है और जो भगवान के प्रति जो निष्ठा है वो बहुत अतुलनीय है मैंने इनका अपमान करके बड़ी गौती किया मैंने अपमान करे थी खूब भूल करे थी यह सोच कर चलती हुए पालकी से राजा पड़ा नीचे ऐसे कि ये जो मारने के लिए तैयार हो गया था वही राजा अब बंधन करने वाला महाराज से क्षमा कर दो जो महाराज दिन ने तैयारी चील तो मानुष्य तब तो से हाथ जोड़ करके क्षमा